गाइस हम लोग आपको सिखाते हैं स्लाइम कैसे बनेगा। अपने को 5 चिंगम लेने की। गाइस मैं खोल आपको तो गाइस 5 चिंगम ले लिया। उसके बाद हॉट वाटर लेने का 1 चम्मच। बट मैं लोटस समझाने में टेम्परेचर चेक करके लिया है। गाइस थोड़ा सा और लोग बस गाइस इतना सा लेने का। और 1 मिनट रुक लो। हाँ गाइस देखो हम लोग पूरा 1 मिनट रखेंगे अभी। और गाइस अभी बनने पे भी ये बस मस्त होएगा। गाइस हमने एक बना दिया है। गाइस देखो बनने वाला है अभी। हमने एक बना के सर्वर वो तो बन गया। तो गाइस देखो उसी को प्याज डाल दिया। अभी और 37 पानी निकालने का अभी ये सब चिंगम को मिक्स कर देंगे। मेरे 2 थोड़ा दबाना पड़ेगा भाई। हॉट वाटर से बनेगा भाई। ठंडा वाटर से कुछ नहीं। प्लीज कोल्ड वाटर जो होने आ रहा है थोड़ा हो रहा है। ऐसे से बहुत बना पूरा पानी निकाल देना। इसमें 2 ही चिकन से बन सकते हैं। गाइस हम लोग राइडर से चिकन मिलते हैं। गाइस देखो फाइनली पूरा बन चुका है। देखो गाइस बस इजी स्लाइम में आप लोग कभी बनाते तो गाइस बहुत टाइम बस आपको पानी और चिंगम चाहिए होगा। गाइस अभी लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले व्लॉग में। बाय।